खोटा यार क्या है धक्का कोट अरे पूरा ढीला वाला पैर ढीला चाचा चाचा क्या नाम Please just hear me out, please. What the hell? Oh my God, no way. अस्सलाम वालेकुम सरदार साहब शुक्र है अल्लाह का। ठीक है चल चल ले क्यों है रे सरदार साहब गरीब लोग नहीं बैठ सकते यार बांध दे क्या नहीं बांधे तू तले ले बे मैं देख गई यार अच्छा चलो सरदार हां किਵੇਂ मारता है यार थोड़े पैसे जरूरत है सरदार क्यों है खैर आई हां कुछ जरूरत है अच्छा पैसे तो है ना कोई ना चौके जरूरत है कोई 5000 रुपए दे दो या ये सही 5000 तक है नहीं तो 1000 खान हाई तो वही एक बंदे को दे देता है हां ते हुन तक है नहीं ये खाली है चलो सही मर्जी है तुम्हारी बल चलते हैं ऐसा साहब ज्यादा करियो ठीक है सही ठीक है आओ सही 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 क्या हाल है ठीक हो आओ बाओ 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 शाबाश क्या हाल है ठीक हो खैर खैरियत है क्या थी ना पाए ले ले हो कोई गनमैन खड़ा कर गनमैन को खड़ा कर ये सही किਵੇਂ आवाज है पैसे रे पैसे ये सही नंबर शंबर है तेरे का मोबाइल शुगर भैया को कैसे पैसे ऐसे की जरूरत है ना ये जी पैसे की जरूरत है अच्छा तू किधर आया बता मैं तेरे को पैसे गिनने आया था नहीं देते इनको ये मामा तेरा लगता है यार तै 50000 मांगे तै 50000 चलो जितने तुम्हारे को हम तो जो अच्छा वोट आनी बारी तू आ दे अच्छा तो तू हुन वोट घेना थारे नहीं तू तो वोट आनी बारी आ दे वोट तारे को घेन गिन दे जेड़े दिते वे वो गिन दे वापस उना दे पैसे रियो यानी कि तू ना दे मैं वोट तू वांच तक मैं पैसे दे दे ये मामा लगता है तू ये मेरा दोस्त है छोटा यार है मेरा यार मेरा असा तो को यो देने इज्जत देने तो साहब बोला सब रिएक्शन नहीं दे ए भाई जान सारा मेरा तू वोट ना दे मैं तू वांच मैं तो ना पैसे देना ना तेरे वोट गिनना यार ये चंगी बदमाशी है कोई नहीं ऐसा सब जरूरत है वोट देने इज्जत देने तो साहब बदमाशी आपको जरूरत ही कहनी बात चलो ठीक है यार